बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे दोस्तों, ठीक है। आज एक नए ब्लॉग के साथ हम सारी ब्लॉग पर हाजिर हैं। आज आपको दिखाते हैं कि भावलपुर में जो चिड़ियाघर है उसकी सैर करवाते हैं आपको। और ये थोड़ी सी लंबी होगी और इसको दो हिस्सों में हम करेंगे। और मेरे साथ रहिएगा, आपको दिखाते हैं स्टेडियम। और ये है चिड़ियाघर और ये है टिकट घर जहाँ से लोग टिकट लेते हैं। और 50 रुपये की टिकट है। आइए चलते हैं, मेरे साथ चलिएगा, अंदर चलते हैं, आपको दिखाते हैं अंदर क्या है। यहाँ रश लगा हुआ है और दिखाते हैं। फ्राइडे और काफ़ी रश है आज ना। आप ये देखें, इस साइड पे भी रश है, इस साइड पे भी लोग बैठे हुए हैं, पिकनिक्स मना रहे हैं। ये देखें लोग जो है ना बैठे हुए हैं। और पिकनिक आपको दिखाया था, ये एंट्री गेट है, ये लोग आ रहे हैं और फिर आपको अंदर लेकर चलते हैं, मुख्तलिफ हिस्सों दिखाते हैं इसके। और बड़ा खूबसूरत है, मुख्तलिफ जानवर हैं, शेर्स वगैरह हैं, वो मेरे साथ रहेंगे, आपको इंशाल्लाह देखने को मिलेंगे। ये जा रहे हैं आगे हम लोग, देखते हैं क्या है आगे ना। मुख्तलिफ परिंदे हैं, जानवर हैं, शेर हैं, हिरन हैं, मुख्तलिफ किस्म के हैं, रिच हैं, वो आपको नज़र आएंगे इंशाल्लाह। एंटर होते ही जी ये देखें, यहाँ पर एक जॉयलैंड भी है जिसमें मुख्तलिफ जो है ना झूले लगे हुए हैं। हाँ, मेरे साथ रहिएगा, आपको मुख्तलिफ दिखाते हैं झूले बच्चों की रिफ्रेशमेंट के लिए ना। यहाँ पर ये सारा एक कॉमन मोर के नाम से इसीलिए ये मोर है। अभी ये दाना खा रहा है, फिर और दिखाते हैं आपको। झूला भी है, ये चल पड़ा है और बड़ा खूबसूरत लग रहा है यहाँ से। और वहाँ पे ट्रेन भी है, बच्चों के लिए ना ट्रेन भी है, वो अभी चली नहीं है, ट्रेन चलती है। ये देखिए ये झूला जो है ना ये चल, ये भी एक कश्ती है जी, ये इस पे लोग झूला झूलते हैं। तो ये बनाया हुआ है, शेर इधर आते हैं और खुली फिजा में होते हैं। अभी शेरों अंदर बंद है, चलें शेरों की तरफ चलते हैं, दिखाते हैं आपको। इधर है और ये भी है, देखें कैसे इंजॉय आप करें। दूसरा भी आ गया, वो देखो, देखिए ये सो कर उठा है लगता है। ये रिच है और एंजॉय कर रहा है, खेल रहा है ये देखें, ये देखें, ये जो है ना रिच काफी सारे होते हैं। ये फिलहाल फिलहाल एक ही है ये ना। ये आ गया, हमें देख के लगता है आ गया है ये जोड़ी जो है ना सोई भी है। खूबसूरत सीन है ये देखें माशाल्लाह। और लोग आए हुए, एंजॉय हो रहा है, फोटोग्राफी कर रहे हैं लोग। देखिए ये आ गया और सर नीचे करके ना लगता है बड़ा परेशान है बेचारा, कुछ सोच रहा है, पता नहीं खा रहा है। बहावलपुर की पहचान खजूर का दरख्त, जैसे कैसा खूबसूरत व्यू है। ये हमारे जू है बहावलपुर में, चिड़ियाघर नाम इसका चिड़ियाघर है। ये बाहर आ गया और ये देखें बंगाली शेर, मैं इसके अब नज़दीक नहीं जा सकता। ये देखें बड़ा खूबसूरत है, ये आ रहा है शेर, दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये तीनों, ये भी बंगाली शेर है, चीता है मेरा ख्याल ये, और टाइगर्स। ये देखें ये चढ़ा हुआ है, दिखा रहे हैं, ये देखें
कैसा ज़बरदस्त किस्म का। एक अंदर चले गया और ये एंजॉय कर रहे थे दोनों ना साथ साथ। ये एक और है ये ना, ये चीता, बंगाल का चीता है ये। अब इसको कैसे दिखाऊं मैं आपको, इसमें बहुत दूर तक इसको जो है ना मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ। ये देखिए रेस्ट कर रहा है। ये दोबारा जो है ना अपने उसमें से निकल आया है कमरे में से। और ये दोनों, एक वाइट कलर का है, एक गोल्डन ब्राउन कलर का है। ये देखें कैसे नहीं कर रहा। मैं आपको दिखा रहा हूँ इसके साथ साथ। आप इसके साथ ही जो है ना मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। ये शेर, ये एक मोर है जी, मोर की और दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये है कोई मोर की नस्ल के मुर्गे टाइप के हैं ये, देखिएगा। आगे चलते हैं, मोर दिखाते हैं आपको। ये देखें, ये मोर में दिखा रहा हूँ आपको, देखें। और रंगीन इसमें काफ़ी सारे हैं, वाइट और रंगीन। ये देखें खूबसूरत है ये देखें ये जा रहा है। ये मोर है जी। और देखें ये शायद वो जो 4-5 मोर हैं, ये दाना खा रहे हैं अभी। इसमें काफ़ी सारे हैं, दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखें ये आ रहे हैं, उस साइड पे थे तो ये देखें छलांगे मार मार के ना उस साइड से आ रहे हैं। वाइट कलर के और मल्टी कलर के, बड़े खूबसूरत। ये देखें, आप इंजॉय करें घर बैठे। बहावलपुर नवाब साहब का तोहफा है बहावलपुर के लिए, बहुत बड़ा है ये। और असल में जाली लगाई है बारीक, तो इसमें से इस वजह से थोड़ा सा आपको, ये देखें अब खुला हुआ इस साइड पे मुंह करेगा तो ये देखें माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत है ये। बांदरों के बच्चे हैं ये, तो बैठे हुए हैं और 2 बांदर बैठे हुए हैं ये देखें। क्लोज करके दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखें ये बैठे हुए हैं 2, ये साथ दूसरा भी आ गया। ये भी मुख्तलिफ किस्म के वो परिंदे हैं, हिंद कहते हैं इसको ना। ये गट्टी फॉल के नाम से है, इनको लिखा। ये बाहर आ गए शेर, अब दिखा रहे हैं इनको आपको जो ना, दिखा रहे हैं लाइव। ये है चिड़ियाघर का नज़ारा। एक और है जी, शेर निकाला पिंजरे में से और ये हमारी तरफ आ रहा है। ये क्लोज करके दिखाते हैं। ये देखिए ये लाइव जो है ना, मैं बाहर निकाला है और वो उसको आवाज़ें मार रहा है। देखें वो उसको कह रहा है अंदर जा, वो अंदर गया। ये फिर और निकाला है, ये देखें। फिर कह रहा, ये देखें वो मार रहा है, फिर निकालेगा। ये देखें ये
फिर अंदर जा और दूसरे को निकालने की कोशिश करेगा वो। आवाजें सुन रहे होंगे आप, सारे आवाजें निकाल रहे हैं। ये देखे एक और शेर जो है ना बाहर बैठा हुआ है और सुकून कर रहा है ये। भावलपुर के शेर भावलपुर चिड़ियाघर में है। ये देखें, आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये देखें, ये इनको निकाल रहा है, ये निकाला है और वापस चले गए। ये और निकालेगा दूसरा भी। ये लोग जो है ना बहुत तादाद में खड़े हुए इंतजार में। तो सामने आपको सनसेट भी नजर आ रहा होगा, बड़ा खूबसूरत। और ये निकालता है, फिर आपको दिखाते हैं लाइव। ये शेर जो है ना शोर है शायद। अब ये देखें, ये निकाला शेर, ये निकला है और ये आ रहा है, वो दूसरे शेरों को देख रहा है। दूसरा भी आ गया इसके पीछे ना। ये देखिए, ये देखिए बोल रहे हैं वो। खुली फजा में, ज़ाहिर है खुली फजा के जानवर हैं ये। खुली फजा में जब आते हैं तो ये वो देखें भाग रहे हैं, उसको कह रहे कि जाओ अंदर, वो अपने अंदर चले गया दोबारा। इसने यहाँ बंद कर दिया इसको। फिर निकाल रहे एक और उससे। ये देखें, ये हमने ब्लॉग बनाए शेरों के लिए। ये देखें, ये भावलपुर के चिड़ियाघर के शेर, बंगाल के शेर हैं, पाकिस्तानी शेर हैं, बाहर के शेर हैं, मुख्तलिफ ममालिक से ये आए हुए हैं शेर। ये हैं भावलपुर के शेर और ये भावलपुर के चिड़ियाघर में पाए जाते हैं इस टाइम। ये देखें, ये भाग गया, उसने कहा जाओ। अब ये निकाला है, देखें ये कैसा मज़ा आ रहा होगा आपको। पहले भी दिखा चुका हूँ, ये दोबारा उसने खोले हैं। मैंने रिक्वेस्ट की थी उससे कि खोलो इसको, तो ये खोल रहे हैं। ये देखें कैसे आ रहा है, ये देखें कैसा ज़बरदस्त सीन है। ये ज़बरदस्त, सारे शोर मचा रहे हैं। ये हमने दिखाई है जी आपको भावलपुर के जो चिड़ियाघर में शेर हैं और कुछ जानवर हैं। अभी हमने मुकम्मल इसकी वीडियोस जो है ना नेक्स्ट आने वाले व्लॉग में आपको मिलेगी मुकम्मल। इसमें सिर्फ जो है ना हमने शेरों को फोकस किया है, शेर हमने दिखाए हैं और यहाँ जो रिच हैं मुख्तलिफ किस्म के और जानवर वो दिखाए हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट जब वो आएगा हमारा, वो मुकम्मल वीडियो होगी इस चिड़ियाघर पर। उस वक्त तक, नए व्लॉग तक आपसे इजाज़त चाहूँगा। मेरे चैनल को, इन सारी व्लॉग्स को लाइक शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।